सर्दियों का मौसम सबके लिए ही बहुत मुश्किल साबित होता है, लेकिन ख़ास तौर पर छोटे बच्चे इससे बहुत मुतासिर होते हैं और सर्दियों के अमराज जैसे नज़ला, ज़ुकाम, गला ख़राब, खांसी और नमूनिया इसकी शिकायत इन दिनों बहुत बढ़ जाती है। अगर आप खुद को और अपने प्यारों को सर्दी और उसके सख्त असरात से महफूज रखना चाहते हैं तो इसके लिए आप ले लें 1 प्याली सरसों का तेल, जायफल 2 अदद, हींग 1 छोटा सा टुकड़ा। अब आपने क्या करना है, सरसों के तेल को गर्म करना है और उस तेल में जायफल को कूट के अच्छी तरह से, और इसके अलावा वो जो आपने हींग ली है, हींग को भी कूट लें। इन दोनों को कूट के इसके अंदर डाल दें। जब अच्छी तरह से जल जाए ये दोनों चीज़ें तो उस तेल को ठंडा कर लें। ठंडा करके छान लें। छानने के बाद आप उस तेल को इस्तेमाल करें। आपने इसे इस्तेमाल इस तरह से करना है, अपने हाथों की दोनों हथेलियों को आपस में रब करना है और जो हाथों में गर्माइश पैदा हो जाएगी फिर हाथ पे अपने ये तेल लगा के बच्चों की पसलियों पे और उनकी कमर पे और नाक के इर्द गिर्द और थोड़ा सा पेशानी पे ये तेल लगाएं और बच्चे को ढक दें किसी कंबल वगैरह से, तो उसको जो सर्दी लगी हुई कि बच्चा उससे असरात से निकल आएगा। और इसके अलावा आप ऐसा भी कर सकते हैं कि जब भी आप अपने बच्चों को वॉश करें, उनका डायपर उतारें, उनको पानी से धोएं, तो उसके बाद भी आप इस तेल को उनके जिस्म को खुश्क करके लगा सकती हैं। इससे भी आपके बच्चे सर्दी से महफूज रहेंगे। तो आप इसको ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा और अपना फ़ीडबैक मुझे कमेंट्स में लाजमी कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।